एक ही शे हाँ जते आसे ये तो फौजी की ट्रेनिंग चलनी भाई हाँ है बेटे है ना फंस तो नहीं गया हुआ है। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है। हम लोग अभी आए हैं 1 नंबर, साथ में जानी मानी हस्ती हैं दनियाल भाई, जैसे कि आप सब लोग इसे जानते हैं। दनियाल भाई हाई करो, दनियाल भाई हाई करो। आए हम लोग अभी आए 1 नंबर, इधर घूमने के लिए आए। इधर जाएगा कौन सी जगह जाएगा? मनोरा जाएगा। अभी लॉन्च इधर आई हुई होगी, उसको देखते हैं। तो ये है जी 1 नंबर। ये सामने सारा KBD का जहाज़ है। ये बीच बीच में लोकल है, ये तो सारा मेरे हाथ से लोकल ही है। जैसे लोग बुक करा के जाते हैं आगे पीछे घूमने के लिए मनोरा और आगे पीछे। हम अभी अपनी लॉन्च का इंतज़ार कर रहे हैं, अभी आएगी तो बैठेंगे फिर जाएंगे। तो फाइनली हमारी लॉन्च अभी आ गई है जी। आ रही है। हम लोग अभी बैठ गए जी। आवाज़ भी मुझे लगता है आवाज़ कम आएगी। ये दनियाल भाई साथ बैठा है।
दनियाल भाई कुछ कह रहे हैं, बताएं। कुछ भी नहीं कह रहा तो बड़ा ये काम दनियाल भाई कह रहे हैं जी वेलकम टू मनोरा। ये मनोरा बीच है जी, इधर का पानी भी सफा है बहुत। बीच पार्क अब थोड़ी देर में हम भी नीचे जाते हैं। ये जी मनोरा का पार्क बहुत ज़बरदस्त है, झूले मूले भी हैं साथ में, ये बीच भी बहुत प्यारा है, बहुत अच्छा नीचे भी हम जाते हैं। आओ नन्याल भाई ये क्या है यार? आलू आलू एक तस्वीर बना भाई बंद नहीं ना मोबाइल में तस्वीर ना जूम कर दो के भाई। दनियाल तो एक झूठा खा गया, अभी दनियाल भाई जाएगा जी, एक झूला खा के आएगा। हाँ अगे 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 थे आसना थे एक ही शहर हल जते आसे ये तो फौजी की ट्रेनिंग चलनी भाई। हाँ है बेट है ना फंस तो नहीं गया हुआ है कुछ बहुत खोया बनानी तो थे आना ही ना। चल तो आसे चल चल ए जाते लगती है लेट में आना मैं लेट में नहीं आया हूँ। खैर रखी बस खावा चटनी दे नहीं टूट रहा है। इसका इतना वजन है, सिर्फ 100 किलो क्यों इतना ही है ना है। ये बच्चे भी खा रहे हैं जिले रेस लगाओ जी बच्ची के साथ है माशाल्लाह
देख गिर ना जाए। मुझे मन मैं नहीं खा सकता, मैं कभी नहीं बैठा। इतना जान भी लगी भैया। कैसे मजे ना कैसे खा लो। पे होता मैं नहीं जैसे सुबह जैसे मैं तो बैठा नहीं है ना कभी। मैंने ये कभी झूले पे इस पे बैठा ही नहीं हूँ। जो बच्चे हम लोग का बेइज्जती कर रहे हैं। अच्छा हाँ मैं पठान रिकी भी है बोलो उससे भी मैं एक पास दो भी ना तो मैं क्या कर सकता हूँ किसने ने हाँ अल्लाह ये बस तो मैं क्या कर सकता है तो आप ही होते हैं ना दो होते हैं दो बंदे और भी होते हैं दो होते हैं ये चेंगो बच्चे हैं बहुत बड़ा मैं दे रहा हूँ वाह लगा बहुत बने चल बस यार ये व्यू हो गया ना कोई दूर है नहीं उसको निकल क्या कर तू निकल आने मैं भी निकला था नहीं निकल आके मुझे खा नहीं हाँ मुझे खा नहीं है मैं निकल लेट के बनी है ना बेक है ना देख नहीं आके ना लेट गया से लेट फास्ट कहीं देखी हो सी दादा नहीं लेट गया ना दादा लेट गया मैं बना नहीं बात दादा हाँ बस मजनू मार में नहीं मर सही दादा फास्ट कहीं देखी था नहीं मरना अरे डोल वाला हाँ पहले बीच में क्या ना हाँ वो जब बनाने यार वन बिल्ली आगो हाँ जो बिल्ली आगो ये बिल्ली मम्मी बच्चा से मेरी अब दादा कपड़े गंदे होते बस सही ना कपड़ा जो बांधे नहीं वाह समझ बच्ची क्या समझते निकल आऊंगा मैं से लेट में निकल दनियाल में फंस गया तो की होती यार लेट जंगल लंबिया गाना जो है मैं तो फंस गया यार जो जंगल लंबिया गाना के निकला हाँ नहीं लेट क्या नहीं फंसना मैं भी यहाँ फंस नहीं फंसना यार बात उर्दू में बात किया करो अच्छा फंसोगे नहीं तुम आओ वाह छोटे खाने ना गर्मी भी आने लग पई यार सारा एकदम आना यार एकदम आ है जाते बैठो जी कहाँ हटे दनियाल मामू के घर गई तेरा इसमें ना धोनी लगी उसमें लाल लगी है की इसमें बढ़िया सुखाना न बनाना हाँ उसमें लगी ए ना डर डर के आया ना चल ले मुझे दा है वो चाचू हमारा उधर घूम रहा है जी ये है चाचू हमने झूले खाए हैं आपने ओ आप तो गाड़ी और मोटरसाइकिल पे बैठ गए हम तो बैठे ही नहीं है मानो दुनिया तो जाओ दुनिया आप जाओ जाओ एक जाओ
કેટલી છે અરે हाँ ना हाँ अनन्या वही ना यार जाओ ना फिर मैं भी जाऊँगा ना एक दो जाओ फिर अच्छा लगेगा ना जाओ जाओ मेरे को एक स्टिंग दिया तो छोटा है तो ये वाले 7 आप दे दो हम लोग को दो ये वाले हाँ मुझे भी फंटा 2 दे ना उन्होंने मैंने कहा आपको कहा 2 फंटा दो तो 2 आप ये हो गए हाँ हमना ये हमना कॉल कर दे बस मज़ा आया ना मैं भी खोलूँ जा रहे हैं जी हम लोग अभी एक जगह पे दावत है उधर जाने हैं। हम धूप है यार बहुत तेज़ है अभी हम इंतज़ार कर रहे हैं जहाज़ का। यार भाई मज़ा आया कितना और जी नाच पे बैठ गया अभी जहाज़ में लेट आ रहा था 10 बजे बैठ गया। दनियाल भाई फंस गए जी उतर नहीं रहा अभी ये देखो थोड़ा सा फंस रहा है ये डर रहा है ये उतर रहा है जी ये उतर रहा है टांग फुलांगेगा जबरदस्त। हम अभी इधर आ गए जी अपने जहाज में बैठे ये तो जी पायलट का शिप चला गया। एक हो गया एक ये फिर उधर ही जा रहा है जी पानी देने। ये पानी का जहाज है।
सारा पानी है जहाज़ के अंदर। नाल लाने पैसा था।